अब बंद करो। मैं हाथ जोड़ के देशवासियों से कहूंगा, ये प्रदर्शन भी बंद कीजिए, भाषणबाजी भी बंद कीजिए। नवी साहब के लिए जिन जनों ने गलत कहा उन्हें माफी मांगनी चाहिए। यदि मुझसे भी कोई गलती हुई हो तो मैं भी नवी साहब से माफी मांगता हूँ, समाज से माफी मांगता हूँ कि मेरे नवी साहब का अपमान, इतना अपमान इसे हम कैसे सहन कर पाएंगे। और जिस अपमान के द्वारा देश टूटता हो, लाशें बिछती हो, उसे उसे अपमान ही नहीं कहते, कोई शंका नहीं इस बात के लिए। और हमें इस बात का दुख है। आप भावुक मत होइए। देखिए बहन, भावुक होने की बात नहीं, जिनको हम पूजनीय मानते हैं, नबी साहब हो, कोई भी हो, देखिए जिस बयान के द्वारा हमारी बहनें विधवा हो जाती है, जिस बयान के द्वारा खून खराब होता है देश के अंतर्गत, मोदी जी कहते थे देश नहीं बिकने दूंगा, देश नहीं झुकने दूंगा, अब देश झुका कि नहीं झुका, मोदी जी से जवाब मांग रहा हूं मैं। আসসালামু আলাইকুম প্রিয় দর্শক শ্রোতা, আজকের ভিডিওতে আমি আপনাদের সামনে একটি বড় খবর নিয়ে উপস্থিত হয়েছি। ভিডিওটি খুবই গুরুত্বপূর্ণ হতে চলেছে। আমাদের প্রিয় নবীর অপমানে হিন্দু মহারাজ কাঁদছেন, তার সাথে সাথে আপনিও কাঁদতে বাধ্য হবেন। আজকের ভিডিওটি খুবই গুরুত্বপূর্ণ হতে চলেছে, তাই পুরো ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখার অনুরোধ করছি। বিজেপির প্রাক্তন প্রবক্তা নূপুর শর্মা নবীজির সম্মানে অরুচিকর মন্তব্য করে মুসলমান সম্প্রদায়ের ধার্মিক অনুভূতিতে আঘাত করে এবং সেই সাথে সাথে সকল ব্যক্তিদের অন্তরেও ক্ষত সৃষ্টি করেছে। যারা অন্যান্য ধর্মে ধর্মাবলম্বী হয়েও আমাদের কলিজার টুকরা নবীজিকে মনে প্রাণে সম্মান করে ও ভালোবাসে। নবীজিকে অপমান করে নূপুর শর্মা মুসলমানদের ইমানের জজ্বা ও আবেগটুকু নিয়ে শুধু খেলাই করেনি, বরং নিজ ধর্মের ধর্মাবলম্বীদের দৃষ্টিতে নিচু হয়েছে। তার করা ঘৃণিত মন্তব্যের পর ভারতের মুসলমান থেকে শুরু করে আরব সহ অন্যান্য মুসলিম রাষ্ট্র থেকে প্রতিক্রিয়া পাওয়া গিয়েছে। ভারত সহ ভারতের সরকারের খুব করে অপমান করা হয়েছে। ভারতে উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী বয়কট করা হয়েছে। দেশে ও বিদেশে বিক্ষোভ প্রদর্শন করা হয়েছে। এমনকি হিন্দু দলের ভাই বোন নবীজির প্রতি করা অপমানের বিরোধিতা করেছে। আজকের ভিডিওতে আমি আপনাদের সাথে একজন হিন্দু সাধু মহারাজের নবীজির সম্মানে অপমান করার বিষয়ে বিরোধিতা করে বলা কথাগুলোর ভিডিও শেয়ার করব। এই হিন্দু সাধু মহারাজটি মুসলমানদের পক্ষে মুসলমানদের সম্মানে ও সাপোর্ট করে বলা কথাগুলোর ভিডিও এর আগেও কয়েকবার দেখা গিয়েছিল, আর এখন তিনি আবারও মুখ খুলেছেন। একজন চ্যানেল রিপোর্টার নবীজির প্রতি করা নূপুর শর্মার অপমানজনক বিষয়ে তাকে প্রশ্ন করে। সে প্রশ্নগুলোর উত্তর দিতে গিয়ে এবং নবীজির সম্মানে অপমান করার বিষয়ে কথা বলতে গিয়ে তিনি অঝরে কেঁদে ফেলেন। তিনি বলেন, কোনো ধর্মের সম্মানীয় ব্যক্তিদের নামে এরকম আজেবাজে ও ভুলভাল মন্তব্য করা ঠিক নয়, অপমানজনক কথা বলা ঠিক নয়, এতে সে ধর্মের মানুষের ধার্মিক অনুভূতিতে আঘাত টানা হয়। তাছাড়া যে মন্তব্য দ্বারা দেশে ঝগড়া বিবাদ, মানুষের ঘরবাড়ি ভেঙে ফেলা, নিষ্পাপদের আটক করা, এমনকি মেরে ফেলা হয়, সেটা শুধু কটাক্ষ মন্তব্যই নয় বরং রাজনীতির একটি নোংরা খেলা মাত্র। সেই রিপোর্টারটি হিন্দু সাধু মহারাজকে প্রশ্ন করে যে তিনি কি ইসলাম ধর্ম পালন করেন। তখন হিন্দু সাধু মহারাজ বলেন, আমি হিন্দু মুসলিম কোনো ধর্মই মানি না, আমার জন্য সবার উপরে মানবতা, মানবতা আমার ধর্ম। আর নূপুর শর্মার মন্তব্যটি মানবতার সম্পর্কটিকে ভেঙে ফেলার জন্যই যথেষ্ট। তাই নূপুর শর্মাকে লাইভ ডিবেতে বসে নবীজির প্রতি করা সম্মানে অপমানজনক মন্তব্যের জন্য গোটা বিশ্বের সামনে ক্ষমা চাওয়া উচিত। আর মোদি সাহেব এবং বিজেপি পার্টিকে এ সকল কর্মকাণ্ড বন্ধ করে দিয়ে দেশে সুশৃঙ্খল পরিবেশ বজায় রাখার চেষ্টা করা উচিত, যাতে করে যে সকল দেশের সাথে ভারতের সম্পর্ক খারাপ হয়েছে তা পুনরায় ভালোর দিকে নিয়ে যাওয়া যায় এবং সবার সাথে ভ্রাতৃত্বপূর্ণ ও সম্প্রীতির সম্পর্ক বজায় রাখা যায়। হিন্দু সাধু মহারাজের বলা কথাগুলো আপনারা নিজেরাই শুনুন। এসি বাতে করতে হো মুঝে নহীঁ কেনা চাহিয়ে পরন্তু তকলিফ তো হতি হ্যায়, তকলিফ নহীঁ হোগি তো ক্যা হোগা, ক্যোঁকি নবী সাহেব হ্যায় হামারে, রাম হো, কৃষ্ণ হো, नबी साहब हो, कोई भी हो। देखिए जिस बयान के द्वारा हमारी बहनें विधवा हो जाती हैं, जिस बयान के द्वारा खून खराब होता हो देश के अंतर्गत, जिस बयान के द्वारा इस प्रकार की स्थिति होती हो, तो फिर ये हमें खुशी होगी क्या? ये हमें दुख है इस बात का बहुत बड़ा कि एक बयान के कारण से, और जो कि लोगों के खून खराब हुआ है, लोगों के घर टूट रहे हैं, जिनका कसूर नहीं है उन लोगों को मारा पीटा जाता है बुरी तरीके से। ये बात कोई ऐसी नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है, ये देशवासियों को समझना चाहिए। और जो भी जिम्मेवार व्यक्ति हैं उनको दुख होगा इसमें, कोई शंका नहीं इस बात के लिए, और हमें इस बात का दुख है। आप भावुक मत होइए। देखिए बहन, भावुक होने की बात नहीं है, जिनको हम पूजनीय मानते हैं,
जिनको हम सम्माननीय मानते हैं, चाहे वो राम हो, कृष्ण हो, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, उनके विषय में नबी साहब हो, उनके विषय में कुछ कहा जाए तो हमें दुख का विषय है। और एक एक मैं बताना चाहता हूँ कि मैं उन मौलवियों को भी फटकारना चाहता हूँ जो मौलवी तो नहीं है, नहीं, आपको इतनी तकलीफ नहीं, ये बात नहीं, उन मौलवियों को भी मैं कहना चाहता हूँ मस्जिद में बैठ करके, और जो कि मोहम्मद साहब के विषय में उल्टी सीधी बातें करते रहते हैं कि उन्होंने ऐसी छोटी कन्या से शादी की जो 6 साल की थी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो ऐसा नहीं 18 साल की थी, 16 साल की थी। और मैं ये कह रहा हूँ चर्चा करने की जरूरत क्या है, मोहम्मद साहब को क्या बनाना चाहते हो, वो मौलवी इस प्रकार की चर्चा करते हो, समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं। मैं कह रहा हूँ वो एक रसूले थे, उन्होंने एक समाज को बताया, भावुक मत, नहीं नहीं समाज को बताया है, और उन्होंने एक ऐसा रास्ता दिया है समाज के लिए बहुत अच्छा, और इसके लिए जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए। और मैं फिर ये बात कहना चाहूँगा कि नूपुर शर्मा को अब समाज के सामने अच्छी प्रकार से माफी मांगनी चाहिए, और देश के अंतर्गत में मोदी जी मैं कहना चाहूँगा बिल्डोजर चलाना, लोगों को मारना पीटना बंद करो, और मुस्लिम भाइयों को कहूँगा पत्थरबाजी बंद करो, अभी ये अच्छा नहीं लग रहा है। आप इतना क्यों भावुक हो रहे हैं? देखिए मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, भावुक होने की बात नहीं है, परंतु सबसे बड़ी बात यह है कि मेरे नबी साहब का अपमान, इतना अपमान इसे हम कैसे सहन कर पाएंगे, और जिस अपमान के द्वारा देश टूटता हो, लाशें बिछती हो, उसे अपमान ही नहीं कहते, ये बिल्कुल गलत हो रहा है। अब बंद करो, मैं हाथ जोड़ के देशवासियों से कहूंगा ये प्रदर्शन भी बंद कीजिए, भाषणबाजी भी बंद कीजिए, और नबी साहब के लिए जिन जनों ने गलत कहा उन्हें माफी मांगनी चाहिए। यदि मुझसे भी कोई गलती हुई हो तो मैं भी नबी साहब से माफी मांगता हूँ, समाज से माफी मांगता हूँ, ये नहीं होना चाहिए, वो उस जमाने की बात थी, आज का जमाना कहाँ चल रहा है। इसलिए मैं कहना चाहूंगा सब लोगों को माफी मांगनी चाहिए, और देश में हर स्थिति के अंतर्गत में शांति रहनी चाहिए। संत जी क्या इस्लाम के साथ हैं? देखिए मैं सेकुलर हूँ, और मेरे लिए ना इस्लाम से मतलब है ना सनातन धर्म से मतलब है, मेरा मतलब है मानवता से, मानवता सुरक्षित रहनी चाहिए। जब दंगा होता है तो वहाँ मुसलमान या हिंदू नहीं बढ़ता, कोई भी उसकी आखिर में आ सकता है, कोई भी चपेट में आ सकता है, रिक्शे वाला है उसके पास तो हिंदू भी जाते हैं मुसलमान भी जाते हैं, एक पालिस वाला है, एक सब्जी वाला है, ये छोटे छोटे जो दुकानदार हैं इनके पास कोई भी जाता है, हिंदू और मुसलमान से संबंधित नहीं है, और ये चपेट में आते हैं छोटे लोग, छोटे स्तर के लोग। तो मैं ये कहना चाहता हूँ देश में इस प्रकार की स्थिति कभी नहीं बननी चाहिए। क्या आप जैसे और भी संत रोए होंगे? देखिए समझदार आदमी तो रोना आता है, समझदार आदमी के लिए तो परेशानी होती है जब देश टूटता है तो, और मैं कहना चाहता हूँ मोदी जी कहते थे देश नहीं बिकने दूंगा, देश नहीं झुकने दूंगा, अब देश झुका कि नहीं झुका, मोदी जी से जवाब मांग रहा हूं मैं, अब देश टूटा कि नहीं टूटा। मैं ये कहना चाहता हूँ इन समस्याओं को एक साथ में अपने काबू में करना चाहिए, और मैं ये कहना चाहता हूँ देश में हर तरीके से शांति होनी चाहिए, शांति होनी चाहिए, शांति होनी चाहिए। प्रिय बंधुरा आपनारा तार बला कथागुलो सुनलेन एवं बुझलेन, एवं आपनारा एटाओ बुझते पेरेछेन जे नबीर सम्माने अपमान करा विषयटी तार मने कि परिमाण आघात करेछे जे तिनि से विषये कथा बोलते गिये अझोरे केंदे फेलेन। प्रिय बंधुरा ए भिडियोटी सम्पर्केर विषय सम्पर्के आपनादेर मतामत कि ता कमेंट बक्से अवश्यई जानाबेन। एई भिडियोटीते एकटी लाइक दिये सोशल मीडियार समस्त जायगाय शेयार करे सकलके ओ सकल मुस्लिम उम्माहके देखार सुयोग करे दिन। आर हाँ आमादेर एई चैनेले नतून होये थाकले চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে পাশে থাকুন। আবারও দেখা হবে পরবর্তী কোনো এক ভিডিওতে ইনশাআল্লাহ। ততক্ষণ পর্যন্ত নিজের এবং আপনজনের প্রতি খেয়াল রাখবেন। আল্লাহ হাফেজ।